नमस्कार दोस्तों, आज मेडिकल वर्क में स्वागत है। दोस्तों बात करने वाले चुप सिरप के बारे में। दोस्तों चुप सिरप कितने बने काम आता है। दोस्तों चुप सिरप खांसी हो कई दिन से ठीक करता है और ये दोस्तों 100 ml में आता है। दोस्तों बहुत अच्छा सिरप है दोस्तों, खांसी को जड़ से ठीक करता है दोस्तों। और दोस्तों ये सिरप आपको 1 ढक्कन सुबह 1 ढक्कन शाम पीना चाहिए डॉक्टर की सलाह से। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।